हेलो फ्रेंड, हम आ चुके हैं फिर से एक नई वीडियो में। आज हमारे पास है, देखिए, लिनोवा का ऑल इन वन पीसी। हमारे पास ये दो पीसी आए हैं रिपेयर होने के लिए ऑल इन वन, जिसमें से एक का डिस्प्ले प्रॉब्लम है। तो कस्टमर बोला कि एक काम करिए, जिसका डिस्प्ले प्रॉब्लम है उसका एसएसडी निकाल करके या तो इसमें डाल दीजिए या तो इसका डिस्प्ले उसमें डाल दीजिए। तो अच्छा ऑप्शन जो था वो ये था कि हम जिसका डिस्प्ले ख़राब था उसका हमने एसएसडी निकाल लिया ताकि इजीली काम हो जाए। तो आज हम आपको दिखाएंगे, इसमें बताएंगे कि एसएसडी कैसे चेंज करें। तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखें, मिस ना करें। सबसे पहले हम ओपन कर रहे हैं ये जिसका एसएसडी का प्रॉब्लम है, स्लो चल रहा है। पुराने वाले में से हमने एसएसडी, दूसरे वाले में से एसएसडी हमने निकाल ली है। अब इसमें हम डालेंगे सिर्फ। विंडोज़ ऑलरेडी उसमें एक्टिवेटेड है। ये देखिए दोस्तों, पीसी हमारा ओपन हो चुका है। ये लिनोवो का ऑल इन वन पीसी है। देखिए दोस्तों, ओल्ड वाला निकाल दिया गया है। अभी ये नया वाला लगाया जा रहा है, जेबरॉनिक्स का 256 GB। दोस्तों, एसएसडी लगाएं तो ज़रूर स्क्रू साथ में ज़रूर लगाएं ताकि वो इधर उधर हिले ना, जिससे कि फ्यूचर में कभी कुछ प्रॉब्लम ना हो वायरिंग में उसकी। कभी कभी हिलती है तो स्ट्रिप हिल जाता है, जिसकी वजह से विंडोज़ ऑन नहीं होती है। तो इसके लिए स्क्रू ज़रूर लगाएं। देखिए दोस्तों, एसएसडी लग चुकी है। अभी हम इसको पैक कर रहे हैं वापस से। सबसे पहले पैक करते वक्त ध्यान देना है कि ऊपर का लॉक पहले लगाना है। ऊपर का लॉक देखिए कैसे बिठा रहे हैं। ऊपर का लॉक नहीं बिठाएंगे तो ये बैठ नहीं पाएगा, और ज़बरदस्ती करेंगे तो लॉक जो भी हैं टूट जाएंगे। तो सबसे पहले ऊपर का लॉक बिठाना है, देख करके ध्यान से, जल्दबाजी नहीं करनी है। ये देखिए दोस्तों, इजीली बैठ गया है। इसके बाद में सारे स्क्रू लगाना है। देखिए दोस्तों, स्क्रू सब लग चुके हैं। अभी खाली पीछे का स्टैंड बाकी है। ये देखिए, स्टैंड का भी लॉक है। पहले ऊपर फर्स्ट में लॉक बिठाइए, बाद में फिर स्क्रू टाइट कर दीजिए। एकदम इजीली है। कंपनी ने बहुत इजी काम किया है इसमें, ताकि फिटिंग में प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों, अब इसको ऑन करेंगे। देखिए दोस्तों, पीसी ऑन हो रहा है। देखिए दोस्तों, अभी कैसा है कि एसएसडी दूसरे वाले लैपटॉप की है, तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा ऑन होने में, क्योंकि पूरा का पूरा इसका कॉन्फ़िगरेशन करेगा वो। सारे ड्राइवर्स वगैरह सब अपडेट करेगा। जो पुराने वाले के हैं उनको चेंज करके इस नए वाले में फिर स्टडी में इंस्टॉल होंगे। तो थोड़ा टाइम लगेगा। एक बार ऑन हो जाएगा तो फिर टाइम नहीं लगेगा, फट सा एकदम तुरंत ऑन हो जाएगा।
बने रहिए एकदम लास्ट तक, हम इसमें दिखाएंगे लास्ट तक ऑन करके इसको। दोस्तों काफ़ी स्लो है ये लिनोवो का पीसी, क्योंकि काफ़ी पुराना मॉडल है, लगभग 10-15 साल पुराना मॉडल रहेगा। अभी तो काफ़ी अपग्रेड कर दिए हैं, बहुत स्लिम बना दिए हैं, तो बहुत काफ़ी इसका स्लिम नहीं है तो मोटा है, हेवी भी है। देखिए दोस्तों अपडेट हो रहा है। ड्राइवर्स वगैरह सब अपडेट हो रहा है। दोस्तों वीडियो देखा करें तो लाइक्स कमेंट्स ज़रूर करा करें, सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और अगर किसी को किसी चीज़ में प्रॉब्लम है, किसी को विंडोज़ नहीं बनाना आता है, किसी को कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं करना आता है, या फिर किसी को और किसी किस्म की टेक्निकल प्रॉब्लम है, सीसीटीवी कैमरे का किसी को नॉलेज नहीं है, तो उसके लिए भी कमेंट करें ताकि हम उस पर भी आगे वीडियो ला सकें। दोस्तों आपको जिस चीज़ पे भी चाहिए, किसी चीज़ तरह की रिपेयरिंग का चाहिए, पावर सप्लाई या फिर किसी भी तरह का रिपेयरिंग का अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करें ताकि हमें पता चले कि हमें आप किस पे नेक्स्ट वीडियो बनाना है। दोस्तों कमेंट ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, सपोर्ट करते रहें ताकि हम भी अपनी पूरी मेहनत से वीडियो बनाते रहें आपके लिए, आपको पूरा नॉलेज दे सकें ताकि आप भी अपने घर में ही सब कुछ काम कर सकें। दोस्तों बहुत जल्द विंडोज़ के डाउनलोड करने के ऊपर और विंडोज़ को क्रिएट करने के ऊपर भी वीडियो आने वाला है। देखिए दोस्तों रीस्टार्ट हो रहा है, यानी कि सब ड्राइवर्स वगैरह सब अपडेट हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों ऑन हो चुका है हमारा पीसी एकदम ठीक।